यार राजेंद्र कोई कुत्तो लेना हो, कोई कुत्तो दराओ नहीं। कुत्तो किसो का लेना हो? कुत्तो बढ़िया नस्ल को लेना है। बढ़िया नस्ल को लेना है। बढ़िया नस्ल को कुत्तो तो मान लगा मिल जाएगा। मिल जाओगे? हाँ तो चलो फिर दिखाओ नहीं। हाँ चलो आज जो फिर चलो आज और ठीक है ठीक है वो ठीक है यार। कुत्तों के कहो बताया फिर हाँ है नहीं है। हाँ अच्छा किसो का है? बढ़िया है कुत्ता बढ़िया है बढ़िया नस्ल को है। हाँ बढ़िया नस्ल तो रुपड़ा रुपड़ा कितना मांगो? आपने 3,000 लगेड़ा है अच्छा बस 3,000 लगेड़ा है भाई। लगड़ा लगड़ा देना है। हाँ अच्छा 3,000 को तो फिर तो बढ़िया नस्ल की होसी कोई नहीं। 3,000 रुपया मांगा है नस्ल तो फिर बड़ी है सी। चलो फिर देख ले। हाँ देख ले वहाँ। चलो फिर दिखाओ। चलो चलो ओ कुत्तो है। ओ कुत्ता हाँ 3,000 का गुण बाप दे। 3,000 है इन्हें जल्दी से बिना कर दे नहीं तो हाँ। कुत्तो पड़ेगा 4500 को। हाँ थोड़ी सुखियां पर सी। वो 2 जना ने पहला खा गयो अच्छा 1500 की 2 चट्टी आईडी अच्छा 3,000 बे हो गया हाँ इन्हें खा गयो तो 4500 पड़ जियो।